फिलहाल गाइस अभी हम लोग यहाँ पे पूरा पहाड़ पे भी ऐसा हो रहा है देखो। प्रे फॉर उमरंसो गाइस एवरीवन। तो हाय हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर व्लॉग। यूट्यूब चैनल तो आप लोग का स्वागत कर रहे हैं। तो गाइस पूरा हम लोग का उमरंसो का हालत ऐसा है गया और ये स्टॉर्म की वजह से पूरा डिस्ट्रॉय हो गया हम लोग का घर और ये आसपास की घर भी पूरा ऐसा हो गया। Hours later. गाइस देखो उमरंसो का हालत पूरा ऐसा ही गया। देखो भाई भाई देखो, देखना ये घर का नेस पूरा खत्म हो गया। देखो गाइस पूरा खत्म हो गया। स्नोफॉल हो रहा है उमरंसो में गाइस, इसका बाहर का नजारा दिखाऊंगा। फिलहाल गाइस अभी हम लोग यहाँ पे पूरा स्नोफॉल पे हम लोग मजा गाइस देखो हालत ऐसा हो रहा है। देखो पूरा पहाड़ पे भी ऐसा हो रहा है। देखो पूरा हालत प्लेन का हालत है, देखो पूरा खत्म हो गया गाइस। Keng thiệt luôn đấy. यहाँ लेक है पर भी यहाँ पे वाटर नहीं जा रहा गाइस, पूरा ऐसे देखो पूरा मजा। The next day later. तो मैं क्या उमरंसो का हालत अभी पूरा ऐसा है, बैठने की जगह ही नहीं, पूरा बिस्तर में भी पूरा भीग चुका है, पूरा पानी फटा गया। देखो खत्म और ठंडा ये ऊपर देखो पूरा ठंडा और हर घर ऐसा है, हर घर में भी ऐसा हो रहा है। देखो पूरा फटा दिया, नेचुरल डिजास्टर। देखो ये बाहर से ऐसा है, पूरा खत्म हो गया। हर घर में भी ऐसा है, इधर में भी ऐसा है। हालत तो बोलना भी मत, पूरा खत्म हो गया। देखो कुछ सिंगल पीस नहीं बचा। देखो पूरा हेवी हेलस्टॉर्म की वजह से पूरा डिस्ट्रॉय हो गया घर के हालत। देखो हर घर में भी ऐसा हो रहा है। देखो उधर में भी हर घर में ऐसा हो रहा है। देखो पूरा खत्म हो गया उमरंसो का हालत। देखो गाइस प्रे फॉर उमरंसो गाइस एवरीवन। देखो गाइस अंदर का हालत ऐसा है, ये सोने का जगह है। देखो खत्म पूरा भीग गया, हर जगह में पूरा भीग चुका है। देखो अभी टिलपर लगा चुका है मगर ऐसा है, पूरा भीजा है। देखो खाना पकाने की जगह चूल्हा ऐसा ही गया। अभी कहाँ से खाएगा, कहाँ खाना पकाएगा। देखो हर जगह भीजा। देखो रूम के अंदर ऐसा है पूरा हालत। तो गाइस इस व्लॉग यहाँ पर एंड करता है। व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट्स कर देना और चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स फॉर वाचिंग गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।